किसान भाइयों के लिए आ सकती है एक बार फिर बहुत बड़ी मुसीबत। जी हाँ, नमस्कार किसान भाइयों, मेरा नाम है सुरेश केलकर और आप देख रहे हो आगर मंडी भाई यूट्यूब चैनल। किसान भाइयों, बंगाल की खाड़ी में भी खतरे की घंटी बताई जा रही है। ऐसे में 10 अक्टूबर से तो 17 अक्टूबर के बीच पूरे भारत में 99% तक बारिश होने की संभावना जताई जा रही है। उसके साथ में किसान भाइयों को सूचना भी देते हैं कि किसान भाई, जिस भी किसान भाई का काम पेंडिंग हो, जो भी काम बकाया हो, उस काम को जल्दी से जल्दी निपटाने की कोशिश करे। ऐसे में किसान भाइयों, सबसे ज्यादा भारी वर्षा कहाँ पर होगी? उसमें कुछ राज्य हैं, महाराष्ट्र है, गुजरात, पंजाब, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु और मध्य प्रदेश। किसान भाइयों, इन सभी राज्यों में बहुत ज्यादा बारिश होने वाली है और लगातार फिलहाल 1 तारीख से तो आज 6 तारीख हो चुकी है और काफी समय से पानी गिर भी रहा है और आने वाली 15 तारीख तक पानी गिरता रहेगा। तो ऐसे में किसान भाइयों, आप सभी से निवेदन रहेगा कि जितना भी काम आपका पेंडिंग पड़ा हो उसको जल्दी से जल्दी निपटाएं और अपने काम को फ्री करें, ताकि किसी प्रकार का कोई समस्या का सामना नहीं करना पड़े। और इस वीडियो को अपने सभी किसान मित्रों से शेयर करें ताकि उनको भी पता चल जाए। 1 अक्टूबर से तो 15 अक्टूबर तक में भारी वर्षा होने की संभावना जताई जा रही है किसान भाइयों। तो ऐसे में आप सभी ध्यान दें। तो इसी प्रकार की खेती बाड़ी जुड़ी जानकारी के लिए हमारे पेज को फॉलो करें और इस वीडियो को अपने सभी किसान मित्रों से शेयर करें। धन्यवाद। जय जवान जय किसान।